अरे यार, आज तो मैं फिर भुला गए। ये अगरबत्ती है तो खप जाही यार। हाँ, ऐसे करथा। चल यह काल भर घलोक काम आ जाही। यार छोटे मोटे बजा लेना के जा थोड़ा ले काम होते जा भी जा मैं बाजार जाता हूँ सब्जी ले है घर मेरे पे और करिया में दूध देख भी बिले बिले मत पीती भाई हाँ देखना भैया तो चल दिस और क्या किया जाए यार, अगर भूख भरोक लागा है ऐसे करथा। भैया तो कहे करिया में दूध ऐसे करथा। मैं हम करिया के दूध ला मैं पी देता हूँ। सही तो कही था बिलाई घर पी देती थी। चल ठीक है। वाह, मजा आ गिस। चल पेट हर घलो भर गिस। इला तोप दे रहा था भैया आई तो पता नहीं चली। हाँ भाई संजय, बता का देवा। ये आलू किलो कैसे लगा है यार? 30 रुपये तो है यार। अतका महंगा यार। अरे काय करे बे यार, सब्जी मंडी में हम वाला महंगा मिलते। और वो मन कैसे है यार? ए सड़े गले यार, एला गरुआ मन लखवाथन। एला काय कर बे यार तह लेके। या हम लोग को तो गाय करवा है यार। हाँ ये तो बने बने दिखत है यार। ता ये आलू मन ला देवा का यार? एक बार सांझ याद था ना यार।